वक्त लगभग 5 साल बाद मेरी जेल से जमानत हो चुकी है और इन पुलिस वालों की वजह से मैं 5 साल तक चैन की नींद नहीं सो पाया हूँ। और भाई इन्होंने मेरी बाइक की क्या हालत करके रखी है और इतनी बुरी हालत अपनी बाइक की देखने के बाद मैं पुलिस वालों से बदला लेने के लिए सोच लेता हूँ और उसके बाद मैं सीधा सैलून में जाता हूँ और अपने आप को मेंटेन करने के बाद अपने पुराने अड्डे पे पहुँच जाता हूँ। उसके बाद मैं अपनी बाइक को मॉडिफाई करके गोश्त राइडर बाइक बना देता हूँ और अब मैं पुलिस वालों से इतने दिन जेल में रहने का लूंगा बदला। बाकी तुम लोग अगर नए हो तो जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो मेरे भाई, क्योंकि तुम्हारे एक सब्सक्राइब करने से तुम्हारे भाई के 100 के हो सकते हैं। और मैं सीधे पुलिस स्टेशन आने के बाद इनकी सारी गाड़ियों को ब्लास्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं शॉर्टकट से यहाँ से निकल ही रहा था कि तभी पुलिस वाले मेरा पीछा करने लगते हैं, लेकिन ये लोग थोड़ी ना मेरे को पकड़ पाएंगे। अरे नहीं यार, ये दादा मार डाला।